नाजरीन, आज इस वीडियो में एक यूनानी नुस्खा जो अक्सर ड्राई कफ में इस्तेमाल होता है, यानी कि थोड़े लोगों को 2 महीने 3 महीने तक भी कफ कम नहीं होता है, यानी कि खांसी और बहुत परेशान होते हैं, ऐसे लोगों को भी ये दवाई जो है ना बेहतरीन काम करती है और खांसी जो है कंप्लीट से कम हो जाती है। ये दवाई जो है यूनानी है और ये अक्सर बनाने का तरीक़ा जो है नॉर्मल दूसरे जो सिरप यानी कि शरबत बनाते हैं उस तरह से नहीं है, थोड़ा अलग है क्योंकि इसमें लुआबदार चीज़ें मिलती हैं। आप वीडियो सब देखेंगे तो समझ में आएगा। वीडियो देख, ये जो देख रहे हैं ये गुले बनफ्शा है और ये गौज़बान और ये तुलसी है और ये अडोसा और ये उन्नाब है और ये सबू से अस्पगुल, ये भी सबू से अस्पगुल ही है, ये अलसी है और इन लोगों को सब मिला के जोशिंदा देने के लिए भिगने डाले हैं, यानी कि तुलसी, अडोसा और बनफ्शा, गौज़बान छान कर जोशिंदे को ख्वाम बनाना है जो शक्कर डाल के, और बाकी के जो दवाएं हैं उसको अलग से भीगने रखकर उसका लुआब भी इस जोशिंदे में मिलाना है, मिलाकर शक्कर का ख्वाम से सिरप बनाना है, शरबत। अभी देखेंगे ये ख्वाम बनता है। इसमें जो अलसी और सबू से अस्पगुल और जो उन्नाब जो है ये अभी मिलाएंगे। देखिए अलसी, सबू से अस्पगुल जो भिगने रखा हुआ है, उन्नाब जो अलग से पानी में भीगने रखना है, तीनों दवाएं, और ये अलसी को पीस कर मिलाएंगे हम और अस्पगुल को ऐसी तरह से मिलाएंगे। देखिए अस्पगुल अच्छी तरह से एक मस्के जैसा हो गया है, जैसे गोंद जैसा दिख रहा है। बस इसको थोड़ी मकदार में ही मिलाना है या फिर ज़्यादा मकदार में मिलाकर उसको फ़िल्टर कर सकते हैं। देखिए ये पूरा मिलाया हमने, उसके बाद हमने इसको फ़िल्टर कर लिया। अभी उसके साथ अलसी का पेस्ट भी मिला लेंगे उसमें, और उन्नाब भी अभी इस वीडियो में नहीं है, मगर उन्नाब का लुआब भी, जलाल भी जो है ना मिला दिए थे, वो थोड़ा मिस हो गया वीडियो करते वक्त। अभी बस अच्छी तरह से ख्वाम आने के बाद उतार के, देखिए अलसी का पेस्ट भी मिलाने के बाद जब अच्छी तरह से ख्वाम आ जाए उस वक्त जो है अच्छी तरह से छान कर लुआबदार चीज़ें निकल जाएगी, बाद सिरप जैसा ख्वाम आ जाएगा। अभी देखेंगे तो समझ में आएगा। देखिए बस तरह से आने के बाद थोड़ा ठंडा होने के बाद ऊपर से जो लुआबदार चीज़ें जमी होती हैं उनको थोड़ा निकाल देंगे तो बेहतर रहेगा, वरना दवाई ख़राब होने का अंदेशा है। बस ज़रूरत पड़े तो इन दवाओं में प्रिजर्वेटिव भी मिलाना अच्छा रहता है, और इस दवाओं की पूरी मकदार जो है ना हर दवा इक्वल क्वांटिटी में लिया है। बेहतर है लुआबदार दवाएं जो है ना कम मकदार में ले तो बेहतर रहता है।